नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल टॉप ट्रेंडिंग जीके में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं जो अभी रेलवे एनटीपीसी CB2 में लेवल 5 और लेवल 2 का टाइपिंग टेस्ट हेतु रिजल्ट और कट ऑफ जारी की गई है सभी 21 में से 20 आरआरबी की, क्योंकि गुवाहाटी आरआरबी का भी एग्ज़ाम होना है। तो इन सभी 20 आरआरबी का इस प्रकार कट ऑफ देखने वाले हैं कि सबसे ज़्यादा कट ऑफ किस आरआरबी की गई है। तो सबसे ज़्यादा से सबसे कम का जो क्रम है, इस क्रम के अकॉर्डिंग सभी 20 आरआरबी की एक एक करके कट ऑफ देखेंगे। अभी भी आपके दिमाग में ऐसा सवाल चल रहा है कि काश यहाँ से फॉर्म भर देते, तो इस प्रकार की जिज्ञासा है तो बने रहेगी वीडियो के एंड तक। यहाँ पर देखने वाले हैं सभी 20 आरआरबी की क्या कट ऑफ गई हैं क्रम वाइज। सबसे पहले देखेंगे लेवल 5 की आरआरबी की कट ऑफ, उसके बाद देखेंगे लेवल 2 की सभी आरआरबी की कट ऑफ है। सबसे ज़्यादा किस जोन की गई है, सबसे कम किस आरआरबी की गई है। और यहाँ पर आपको बता दूँ अभी जो टाइपिंग टेस्ट है तो ये कट ऑफ गई है, यानी 8 गुना अभ्यर्थी हैं CBT ST जो स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट है। हालांकि 8 से ज़्यादा गुना अभ्यर्थी पास किए गए हैं, कहीं कहीं 10 गुना अभ्यर्थी हैं, 12 गुना, कहीं 8 गुना अभ्यर्थी हैं। तो ये सभी जोन की कट ऑफ है जिसमें एक वैकेंसी पर 8 अभ्यर्थी को पास किया गया है, 8 प्लस ही किया गया है। तो लेवल 5 से शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी कैंडिडेट ग्रुप डी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, अभी तक मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, समय काफ़ी कम है 30 दिन के आसपास, तो डेली आपको एक मॉक टेस्ट लगाना है। टाइम मैनेजमेंट बेहतर होगा। एग्ज़ाम से पहले ही आपको पता चल जाएगा आपकी क्या स्थिति है। समय रहते आप अपनी स्थिति में कौन सा चैप्टर वीक है उसको बूस्ट कर सकते हो। कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने वाला है, विशेषकर टाइम मैनेजमेंट पे नहीं सभी सवाल आपका उसमें अटेम्प्ट कर पाओगे। तो टेक्स्ट बुक पर जो कैंडिडेट अभी तक मॉक टेस्ट से नहीं जुड़े हैं, TTG के कूपन कोड यूज़ करके आज लास्ट डील है जिसमें 125 रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है, तो इस डील का ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। सारे एग्जाम्स के, ऐसा नहीं रेलवे के अलावा SC, बैंकिंग, डिफेंस, UPSC जितने भी अदर स्टेट और सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, एक ही पास में 400 प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे जो सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित रहते हैं। इसी से आप डेली मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हो। अनलिमिटेड मॉक टेस्ट यहाँ पर अवेलेबल है और TTG के कूपन कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट लेकर टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट पर जाकर एनरोल कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत कर देते हैं। लेवल 5 की कट ऑफ है, तो टॉप जोन कौन से हैं जिनकी कट ऑफ सबसे अधिक गई है। टॉप में भी टॉप यानी फर्स्ट स्थान पर जो आपका रहता है वो है अजमेर। हमेशा की तरह आरआरबी अजमेर की कट ऑफ है वो सबसे अधिक गई है। नज़र डालते हैं कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ गई है अजमेर की लेवल 5 की। 80 ये कट ऑफ है आउट ऑफ 120 मार्क्स में से। कितने मार्क्स में से? आउट ऑफ 120 मार्क्स। 84.70 गई है अनरिजर्व की। और जो क्रम है वो UR के अकॉर्डिंग है, UR को ध्यान में रखा गया है। UR की सबसे अधिक कट ऑफ, उसके बाद इसको कम क्रम में एडजस्ट किया गया है। UR की 84.70 गई है यानी जनरल कैटेगरी की अजमेर की। उसके बाद SC की 71, ST की 76, लगभग 77 ही हो जाएगी। OBC की 81, EWS की 77 के आसपास गई है कट ऑफ। तो ये 5 कैटेगरी टॉप कैटेगरी जिनकी कट ऑफ। आरआरबी अजमेर की 84 UR की। नेक्स्ट यहाँ पर जोन है मालदा। प्रीवियस कट ऑफ मालदा की सबसे कम थी, काफ़ी स्टूडेंट ने मालदा से फॉर्म डाल दिया, तो यहाँ पर कट ऑफ सबसे अधिक चली गई एक तरीके से। 83.36 है UR की। SC की 72, ST की 62, OBC की 81, EWS की 80 मार्क्स गई हैं। 83 गई है UR की, OBC की 81 गई हैं, EWS की 80 गई हैं। तो ये है मालदा की। मालदा के बाद थर्ड रैंक पर आ रहा है आपकी आरआरबी पटना। पटना की कट ऑफ अनरिजर्व की 83.36 गई है। उसके बाद 68 गई है SC, 69 ST, OBC की 79 और 75 EWS की गई हैं। तो पटना की कट ऑफ भी काफ़ी ज़्यादा गई हैं। अजमेर, मालदा, पटना टॉप 3 में आ जाते हैं। पटना के बाद इलाहाबाद और फिर रांची, ये टॉप 5 जोन जिनकी कट ऑफ सबसे अधिक गई है। इलाहाबाद की 82 गई है अनरिजर्व की और OBC की गई है 81, ST की गई है आपकी 67 और SC की गई है 71.93, EWS की गई है लगभग 79, 78.99। तो ये आरआरबी इलाहाबाद की कट ऑफ है सबसे अधिक जो यहाँ पर चौथे स्थान पर। फिर 5वें स्थान पर है रांची। रांची में आपके जनरल की गई है 81 मार्क्स, OBC की गई है लगभग 78 क्या 79 हो गई और EWS की गई 76, SC ST की 69 और 60 मार्क्स गई हैं। तो ये सभी लगभग 80 से ऊपर ही है अनरिजर्व की और OBC की। ये है टॉप 5 जोन जिनकी 120 में से कट ऑफ आपने देखी। फिर 5वें के बाद 6ठे स्थान पर आ जाता है बेंगलुरु। बेंगलुरु की कट ऑफ गई है 80 अनरिजर्व की, OBC की गई है 77, EWS की गई है 74, SC ST की 69 और 64। बेंगलुरु के बाद आरआरबी भोपाल की कट ऑफ है लेवल 5 की 120 में से 79.32, OBC की 73, EWS की 65.88, SC ST की 65 और 54।
सिकंदराबाद की फिर स्थान आ जाता है 8वें स्थान पर। तो यहाँ पर कट ऑफ गई है 78.31 ऑन रिजर्व की, ओबीसी गई है 76.63 और ईडब्ल्यूएस की 74.95, SC ST की गई है 68.57 और 66.21। 9वें स्थान पर कोलकाता की कट ऑफ है, यहाँ पर 77 मार्क्स गई हैं जनरल की, ओबीसी गई है 72 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस की 70.92, SC ST की 64 और 56 मार्क्स। फिर 10वें स्थान पर है कोलकाता के बाद चंडीगढ़ और नेक्स्ट यहाँ पर तिरुवनंतपुरम। तो चंडीगढ़ की गई है 76.97 मार्क्स आपकी जनरल की, ओबीसी की 69, ईडब्ल्यूएस की 67.56, SC ST की 63 और 61 मार्क्स। नेक्स्ट यहाँ पर तिरुवनंतपुरम है जिसमें जनरल कैटेगरी की 76.63 गई है, ओबीसी की 76.30 गई है, लगभग इक्वल देखी गई यहाँ पर जनरल और ओबीसी की तिरुवनंतपुरम में। ईडब्ल्यूएस की 66.21, SC ST की 58 और 65। नेक्स्ट जोन आपके आ जाता है 12वें स्थान पर अहमदाबाद। अहमदाबाद की कट ऑफ गई है 75.29 मार्क्स गई है जनरल, ओबीसी की 70.25, ईडब्ल्यूएस 67.89, SC ST की 65 और 56 मार्क्स। फिर यहाँ पर आ जाता है बिलासपुर जोन जिसमें जनरल की गई है 74.66, ओबीसी की गई है आपकी 70.66 और ईडब्ल्यूएस 71 है, SC ST की 59 और 50.66। नेक्स्ट यहाँ पर 14वें स्थान पर है, यानी ये अब कट ऑफ लगभग आप देखेंगे कम वाली। तो 74 मार्क्स गई है जम्मू की कट ऑफ, जनरल की, ओबीसी की 71 गई है और SC ST की 60 और 56 गई है, ईडब्ल्यूएस गई है 67.33। नेक्स्ट यहाँ पर जम्मू के बाद आ जाता है 15वें स्थान पर चेन्नई। तो चेन्नई में यहाँ पर कट ऑफ गई है 73.27 मार्क्स जनरल की, ओबीसी की 70.25 है, ईडब्ल्यूएस 64.87, SC ST की 61 और 53 मार्क्स। सिलीगुड़ी आ जाती है 16वें स्थान पर, 71.33 गई है जनरल कैटेगरी की कट ऑफ, ओबीसी गई है 66.66, ईडब्ल्यूएस 63.33, SC ST की 60 और 47। नेक्स्ट जोन आपकी मुजफ्फरपुर है जिसमें 70 मार्क्स गई है जनरल की और 66 मार्क्स गई है ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस 66, SC ST की 51 और 47। अगला जोन आपकी भुवनेश्वर आ जाता है 18वें स्थान पर, 70.33 मार्क्स कट ऑफ गई है जनरल की, ओबीसी की 65.66, 63.66, ईडब्ल्यूएस की, SC ST की 51 और 42 गई है। अगला जोन आपकी 19वें स्थान पर गोरखपुर और 20वें स्थान पर मालदा, यानी सबसे कम कट ऑफ की बात करेंगे तो ये टॉप 5 आरआरबी हैं जिनकी कट ऑफ सबसे कम है। गोरखपुर की आप देखेंगे जनरल की गई है 70.33 लेवल 5 की, ओबीसी गई है 64.33, ईडब्ल्यूएस है 63.33, SC ST की 53 और 43 है। और इनमें भी सबसे कम आपको देखने को मिल रही है मुंबई की लेवल 5 की कट ऑफ है, मुंबई की सबसे कम गई है 67 मार्क्स गई है यूआर जनरल कैटेगरी की, ओबीसी की गई है 62 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस की गई है 56.66, SC की 55.66, ST की गई है 47। हालांकि ST की आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे कम मिलेगी, लेकिन स्पेशल यूआर कैटेगरी को यहाँ पर मेंशन करके है वो ऑर्डर तय किया गया है, और यूआर हो गई या फिर ओबीसी की हो गई, ये सबसे कम है वो मुंबई की है, फिर गोरखपुर की है, भुवनेश्वर की है, मुजफ्फरपुर, सिलीगुड़ी, ये टॉप 5 सबसे कम वाले हो गए। और लेवल 5 में टॉप कट ऑफ गई है सबसे अधिक है वो अजमेर, मालदा, पटना, इलाहाबाद, रांची की। नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं लेवल 2 की कट ऑफ। अब लेवल 2 का अलग पेपर हुआ था, लेवल 5 का अलग पेपर था। तो लेवल 2 की कट ऑफ जिसमें टाइपिंग वाली ये सभी पोस्ट के लिए कट ऑफ है, 8 गुना प्लस अभ्यर्थी पास किए गए हैं। तो यहाँ पर लेवल 2 की कट ऑफ में अजमेर की बजाय रांची, उस समय रांची आपकी लेवल 5 में 5वें स्थान पर थी, यहाँ पर लेवल 2 में पहले स्थान पर आ चुका है रांची, और अजमेर आप देखेंगे तो नीचे आ गया है, 6ठे 7वें स्थान पर बहुत नीचे आ गया है लेवल 2 में कट ऑफ की दृष्टि से। तो सर्वाधिक कट ऑफ गई है रांची की लेवल 2 में, 88 मार्क्स गई हैं अनरिजर्व की, ओबीसी की 85 मार्क्स गई हैं, ईडब्ल्यूएस की गई है 80.33 और SC ST की 74, 66 गई हैं। रांची की सबसे अधिक 88 मार्क्स आउट ऑफ 120 में से, ये 8 गुना है और भी कट ऑफ बढ़ने वाली फाइनल में। अब सिकंदराबाद की कट ऑफ है वो आपकी अनरिजर्व की 86 गई है, ओबीसी की 84 गई है, ईडब्ल्यूएस की 80 गई है, SC ST की 74 और 70 गई है। तो सेकंड स्थान पर टॉप लेवल 2 में आ जाता है सिकंदराबाद, यूआर को कंसिडर करें तो। नेक्स्ट यहाँ पर बेंगलुरु की गई है तीसरे स्थान पर है। तो बेंगलुरु की कितनी गई है वो 83 मार्क्स गई है यूआर की, ओबीसी की 80, ईडब्ल्यूएस 76, SC ST 73 और 69। और चौथे स्थान पर बिलासपुर जोन आ जाता है, 81 मार्क्स गई है यूआर की और ओबीसी की 78 है, ईडब्ल्यूएस की 77.98, SC ST की 67 और 60 गई है। नेक्स्ट यहाँ पर 5वें स्थान पर इलाहाबाद जोन आ जाता है, 81 मार्क्स गई हैं आपकी जनरल की, ओबीसी की 77.33, ईडब्ल्यूएस 76, SC ST 70 और 64.33 है। ये तो टॉप 5 रांची, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, बिलासपुर, इलाहाबाद ऐसे आरआरबी हैं जिनके लेवल 2 में कट ऑफ है आउट ऑफ 120 में से सबसे अधिक देखने को मिल रही है।
नेक्स्ट यहाँ पर 5 के बाद छठे स्थान पर वो कट ऑफ गई है मुजफ्फरपुर। अब मुजफ्फरपुर की कट ऑफ है वो आप देखेंगे 80.67 मार्क्स गई है यहाँ पर यूआर की, ओबीसी की गई है 75, ईडब्ल्यूएस 71 है, एससी एसटी की है 62 और 59। पटना की है फिर आप 7वें स्थान पर 80 मार्क्स गई है, अनरिजर्व हैं 77 गई है ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस 72, एससी एसटी 62 और 64। मालदा यहाँ पर है 80 गई है ओबीसी की, सॉरी अनरिजर्व की, ओबीसी की 76 है, ईडब्ल्यूएस है 74, एससी एसटी है 67 और 57। नेक्स्ट आपको नोवा है वो चंडीगढ़ जोन है और यहाँ पर यूआर की है 79.66, ओबीसी की है 74.28, ईडब्ल्यूएस है 70.66, एससी एसटी की 67 और 65.88। 10वें स्थान पर है आरआरबी अजमेर। तो अजमेर की कट ऑफ गई है 78.33 है। तो आपने देखा लेवल 5 में टॉप था अजमेर, यहाँ पर 10वें स्थान पर है 20 में से, मध्य में रह गया। लेवल 2 में 78.33 गई है आपकी जनरल कैटेगरी की और ओबीसी गई है 74.33। नेक्स्ट बात करूँ यहाँ पर ईडब्ल्यूएस है 70, एससी एसटी की 64, दोनों की लगभग 64 रही है। त्रिवेंद्रम की बात करें 78 मार्क्स गई है, जनरल 75 गई है, ओबीसी 67.33 गई है, ईडब्ल्यूएस एससी एसटी 58 और 64 गई है जो 11वें स्थान पर है। त्रिवेंद्रम के बाद आपके नंबर आता है 12वें स्थान पर कोलकाता। अब कोलकाता की कट ऑफ गई है अनरिजर्व की 77.98 गई है और ओबीसी गई है 73.94, ईडब्ल्यूएस 70.58, एससी एसटी की 64 और 59। अगला 13वें स्थान पर भुवनेश्वर की कट ऑफ है 76.97 यूआर है और ओबीसी के 73.27, ईडब्ल्यूएस 69.24, एससी एसटी की 62 और 51.09। 14वें स्थान पर जम्मू है, जम्मू में आपके अनरिजर्व की है 76.30, ओबीसी की है 71.59, ईडब्ल्यूएस की है 66.89, एससी एसटी की 62 और 56 है जम्मू की। जम्मू के बाद अहमदाबाद की कट ऑफ आती है आपकी 75.33 मार्क्स गई है जनरल कैटेगरी, ओबीसी की 70 और ईडब्ल्यूएस की है 67, एससी एसटी की 63 और 59। नेक्स्ट यहाँ पर मुंबई की कट ऑफ है अनरिजर्व की 74, ओबीसी की 71, ईडब्ल्यूएस है 65, एससी 65, एसटी 60 नंबर। नेक्स्ट 17वें स्थान पर गोरखपुर की कट ऑफ आपको देखने को मिल रही है, जो सबसे निचले क्रम में यहाँ पर कम वाली कट ऑफ है गोरखपुर की है। वो 73.27 मार्क्स जनरल कैटेगरी, 68.57 है ओबीसी और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस है 64.87, एससी एसटी है 58 और 52 है। अगला आपकी 18वें स्थान पर है भोपाल की कट ऑफ 73.0 यानी आपकी जनरल की कट ऑफ है 68 है, ओबीसी की 57.66 है, ईडब्ल्यूएस है, एससी एसटी 58 और 49। और ये सबसे कम कट ऑफ 19वें स्थान पर सिलीगुड़ी 72 गई है, अनरिजर्व की 67 गई है, ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस की 62, एससी एसटी की 62 और 49। चेन्नई की सबसे कम देखने को मिल रही है, लेवल 2 की कट ऑफ है 65.33 और उसमें थी मुंबई की सबसे कम आपकी लेवल 5 में, यहाँ पर चेन्नई की सबसे कम है और ओबीसी की है 62 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस के 56 मार्क्स, एससी एसटी की 53 और 49 मार्क्स हैं। तो यहाँ पर चेन्नई की कट ऑफ है वो 65 और 62 है ओबीसी की, तो चेन्नई की सबसे कम। उसके बाद कम सिलीगुड़ी, भोपाल, गोरखपुर, मुंबई, ये टॉप ऐसे जोन जिनकी कट ऑफ सबसे कम गई है, मुंबई, गोरखपुर, भोपाल, सिलीगुड़ी, चेन्नई। लेवल 2 की बात करें और लेवल 2 में सबसे अधिक है रांची, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, बिलासपुर, इलाहाबाद जोन की कट ऑफ गई है। कट ऑफ कितनी गई है वो आपको बता दी है, तो लगभग 65 के आसपास जो सबसे निम्नतम कट ऑफ है वो लेवल 2 की भी रही है और लेवल 5 की भी रही है। उसमें मुंबई था 5 में, 2 में यहाँ पर चेन्नई है। कम और ज़्यादा वाले कट ऑफ अभी यहाँ पर आपको आइडिया लग गया है कि जोन में कितना कंपटीशन था। बाकी ये पूरी कट ऑफ सभी जोन की एक साथ है, इसकी पीडीएफ फाइल मैं टेलीग्राम पर अवेलेबल करा दूंगा पिक के रूप में। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाली है। और जो भी कैंडिडेट अभी तक मॉक टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं, टेक्स्ट बुक पर आज ही आप मॉक टेस्ट सीरीज है वो ज्वाइन कर सकते हो टीटीजी के कूपन कोड मैक्सिमम 125 रुपये का डिस्काउंट लेते हुए। और जो कैंडिडेट है एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट की ऑल शिफ्ट की 133 बारे में पूछे गए जीके के 5000 प्लस क्वेश्चंस के एक्स्ट्रा फैक्ट सहित पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो की लिंक मिल जाएगी, वेबसाइट पर विजिट करके आप डाउनलोड कर सकते हो। मिलते हैं नए अपडेट के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।